कैसे आपका वॉशरूम किधर है? वॉशरूम जाना है मेरे को। वो फ्रिज का दरवाजा खोल के कर ले भाई। अरे भाई मेरे को वॉशरूम जाना है, आइसक्रीम खाने के लिए नहीं जाना। क्या उल्टी बातें कर रहा है यार, मेरे को बाथरूम पता, बाथरूम किधर है? अरे यार तेरे को बोला ना फ्रिज का दरवाजा खोल के कर ले, सुनाई नहीं देता एक बार? चल मेरे को दिखा कहाँ करना है, फ्रिज में दिखा मेरे को, आजा। चल आजा दिखाता हूँ, आजा।